अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल रयान क्लिनिक। कैसे हैं व्यूअर्स? इंशाल्लाह गुड कनेक्शन में होंगे, बहुत बेहतर होंगे। आज मैं आपको एक नई वीडियो जो अपलोड करने जा रहा हूँ वो है ड्रासरा होम्योपैथिक मेडिसिन। ये एक कफ़ के लिए है मेडिसिन है, जो कि आपको बहुत ज़्यादा कफ़ आती है, खुश्क खांसी, इसको हम वूपिंग कफ़ भी कहते हैं। ये इस कफ में आपके गले की ख़राश होती है, आपको बहुत ज़्यादा खांसी आती है, आपको छाती में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स, पसलियों में पेन सी होनी शुरू हो जाती है। और जब आप रात को सोते हैं तो मोस्टली ये रात को आपको किसी वक्त भी खांसी आ सकती है और शिद्दत की तकलीफ़ होती है, जिससे आपके पूरे बॉडी में खिंचाव पैदा हो जाता है। ड्रासरा 30 इसके 5 से 7 ड्राप्स हाफ कप पानी में आप 3 टाइम इस्तेमाल करेंगे। इससे आपकी जो ये खुश्क खांसी है, इससे आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। इसको ये इस ड्रासरा होम्योपैथिक मेडिसिन से, ये वूपिंग कफ भी कहते हैं, ये खुश्क खांसी, ये ओवरऑल आपकी ये लंग्स अफेक्टेड करती है और आपकी मुकम्मल तौर पे आपकी जो पसलियों में पेन होती है, इसको बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव इस पे काम करती है। इसके अलावा ये ज़्यादातर आपको रात को सोते वक्त, जब किसी वक्त भी आपको जाग आ जाए तो उस वक्त ये खांसी बहुत ज़्यादा तशन्नुजी दौरे किस्म की शक्ल इख्तियार कर लेती है और बहुत लॉन्ग टर्म तक खांसी आती है इससे, और बहुत देर के बाद फाका होता है। इसके दौरानिए में फिर आपको पानी वगैरह यूज़ करना पड़ता है ताकि आपके गले की खराश और इसमें खुश्की जो है वो कम हो जाए। इसीलिए ये मेडिसिन अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपको बहुत ही इफ़ेक्टिव होता है और बहुत ही कारआमद रिज़ल्ट मिलता है आपको। इंशाल्लाह ये 2-3 रोज़ में इसके बेहतर रिज़ल्ट मिलने शुरू हो जाते हैं। और थैंक यू वेरी मच।